जय श्री कृष्णा। आज हम भागवत में आपको जड़ भरत के बारे में कुछ बताना चाह रहे हैं। सभी कथावाचक जड़ भरत कैसे फंसे मोह में ये तो बता देते हैं, लेकिन वो मोह से कैसे निकले ये कोई नहीं बताता। क्योंकि जो राजा भरत थे वो सब कुछ छोड़ के, अपना राजपाट छोड़ के जंगलों में आ गए, अपनी साधना करके परिपक्व अवस्था में पहुंच चुके थे। लेकिन हिरनी के बच्चे के मोह में वो ऐसा फंसे कि वे मेरे को तो ये शावक जो है इधर उधर जाता था वो बड़े चिंतित होते थे, क्योंकि उनको स्पर्श अच्छा लगता था। वो कूदता था, गोदी में खेलता था तो बड़ा अच्छा लगता था उनको। तो जैसे उनके जब प्राण गए तो उसके मोह में गए। यहाँ तक की कथा आप सब जानते हैं कि मोह में उनके प्राण गए। तो अगला जन्म उनको मिला हिरण का। लेकिन हिरण का जन्म जो मिला उसमें भी उनको सब कुछ याद रहा, सब कुछ अपना पूर्व जन्म की जो स्मृति थी, क्योंकि परमात्मा में लगे हुए थे, निरंतर चिंतन में लगे हुए थे, तो इसलिए उनको याद था सब कुछ कि मेरी साधना क्या थी, मैं क्या करता था, भगवत नाम बिल्कुल भूल गया, सब याद था उनको। तो अब उन्होंने इस जन्म में क्या किया ये शायद आप लोगों को ना पता हो। तो उन्होंने इस जन्म में, जो मृग का जन्म हुआ उनका, तो उस जन्म में उन्होंने हरी हरी घास नहीं खाई, माता का दूध नहीं पिया, और तो और वो उस क्षेत्र में रहे, उन ऋषि मुनियों के साथ ही रहे, उन आश्रमों के साथ ही रहे जहां पर उनको लगता था कि सात्विक माहौल मिलेगा। उन्हीं आश्रमों के आसपास रहे। और उसके बाद उन्होंने जो जन्म लिया, जो उन्होंने अपना शरीर छोड़ा, तो आधा शरीर उन्होंने नदी में छोड़ दिया, जिससे कि उनका शरीर नदी में प्रवाहित हो जाए, इस कारण से। और जो उसके बाद जो उनका तीसरा जन्म हुआ उसमें उनका नाम पड़ा जड़ भरत। वहां उनका नाम पड़ा जड़ भरत। क्यों पड़ा? क्योंकि उन्होंने अपने आप को जड़वत रखा, किसी भी क्रिया में भाग नहीं लिया, किसी भी व्यवहार में भाग नहीं लिया, किसी भी क्रियाकलाप जो संसार में ले जाती है उसमें वो जाकर नहीं फंसे। क्योंकि उनको पता था अगर मैं किसी भी क्रियाकलाप में चला गया तो मेरा जीवन ये व्यर्थ चला जाएगा। आत्मचिंतन में रहे, किसी भी काम में नहीं रहे, इसलिए उनका नाम जड़ भरत पड़ा। जड़वत रहे, पागलों की तरह से रहे। तो जड़ व्रत की ये बात जो हमने आपको बताई है, आपको पता हो तो अच्छी बात है, और नहीं भी पता हो तो तब भी अच्छी बात है। जय श्री कृष्णा। हरि ओम।